हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का ऑल राउंड नॉलेज में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को कंप्लेंट लेटर लिखने सिखाने जा रहा हूं, तो आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल शुरू से अंत तक देखिए। यह लेटर जो है रिप्लेसमेंट ऑफ डिफेक्टिव वॉशिंग मशीन, यानी आपने किसी दुकान से कहीं से वॉशिंग मशीन ख़रीदा है लेकिन वो डिफेक्टिव निकल गया है, उसमें कुछ खराबी है तो आपको रिप्लेस करना है। इसके लिए आप एक पत्र लिखिए, इसे कंप्लेंट लेटर भी कहते हैं और यह CBSE के सिलेबस में भी है, तो आप लोग ज़रूर इस वीडियो को देखिए। सबसे पहले यहाँ पर अपना पता देना है, जैसे मैंने ऐसे ही कुछ काल्पनिक इमेजिनेटिव पता दे दिया है, मस्जिद रोड, न्यू दिल्ली, 25 अक्टूबर 2019। इसके बाद डेट लिखना है और फिर यहाँ पर जिस दुकान से आप ख़रीदे हैं या जहाँ से लिए हैं उसका नाम लिखना है और वहाँ का थोड़ा सा पता लिख देना है। जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया है, द सेल्स मैनेजर, किशोर इंटरप्राइजेज, श्यामा मार्केट। और आप इस तरह से लेटर को शुरू कर सकते हैं। डियर सर, आई परचेज्ड एन ऑटोमेटिक LG वॉशिंग मशीन फ्रॉम यू लास्ट वीक। पिछले सप्ताह मैंने आपसे एक LG ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन ख़रीदा था। सी योर रिसिप्ट नंबर C264 डेटेड 18 अक्टूबर 2019। आप अपना रिसिप्ट नंबर देखिए C264 को, जो कि 18 अक्टूबर 2019 का है। आई एम सॉरी टू से दैट द मशीन डजेंट वर्क प्रॉपरली। मुझे बड़े ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि मशीन अच्छे से काम नहीं करता है। इट डज नॉट वॉश द क्लोथ्स प्रॉपरली, यह कपड़े को अच्छे से नहीं धोता है। एंड मेक्स एन अनबियरेबली लाउड नॉइज, और यह एक असहनीय लाउड नॉइज उत्पन्न करता है। आई थिंक इट हैज़ सम मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट, मुझे लगता है कि इसमें कुछ मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है। द फर्स्ट वॉश in the machine came as a great shock to all in the family who stood excitedly around it। और यह इसकी जो पहली धुलाई थी हम सभी परिवार वालों के लिए एक गहरा सदमा था, जो लोग इसके चारों ओर एक्साइटेडली खड़े थे कि कुछ अच्छा होगा, लेकिन बहुत ही आवाज़ किया, कपड़े की धुलाई अच्छे से नहीं हुई। आई बॉट द मशीन ऑन योर एश्योरेंसेस ऑफ इट्स एक्सलेंट वर्किंग। मैंने आपके भरोसे पर ख़रीदा था कि यह बहुत अच्छा काम करेगा। विच हैव ऑल प्रूव्ड अनट्रू, जो गलत साबित हुआ। देयरफॉर, अतः आई रिक्वेस्ट यू टू रिप्लेस द मशीन एट द अर्लीस्ट। जितनी जल्दी हो सके आप इस वॉशिंग मशीन को रिप्लेस कीजिए। सिंस इट इज़ डिफ़िकल्ट फॉर अस टू डू विदाउट इट, क्योंकि हमारे लिए इसके बिना काम चलाना बहुत मुश्किल है। द वॉशिंग मशीन हैज़ बिन गिवन अ 2 year वारंटी अगेंस्ट एनी टेक्निकल फॉल्ट। और इस वॉशिंग मशीन में 2 year का वारंटी भी दिया गया है किसी भी टेक्निकल खराबी के लिए। और नीचे इस तरह से लिख सकते हैं, थैंकिंग यू योर्स फेथफुली। अपना नाम यहाँ पर लिख सकते हैं। जो नाम क्वेश्चन में रहेगा, जो पता एड्रेस क्वेश्चन में रहेगा, वही लिखना है आप लोगों को। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्लास 9th और 10th के लिए। और इसी तरह की खास जानकारी के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। क्लास 10th के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियोज़ मिलेंगे। सोशल स्टडीज़ के प्लेलिस्ट में जाइए, इंग्लिश ग्रामर के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको बहुत सारे वीडियोज़ मिलेंगे। आप लोग सभी एग्जाम की तैयारी कीजिए ऑल राउंड नॉलेज के साथ। ऑल राइट डियर स्टूडेंट्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।